4 जुलाई 2025 8:06 हुए हैं। सुबह ये 1.5 फीट खाली थी, अब लगभग 2 फीट खाली हो चुके हैं। नुपगढ़ शाखा गांव 10 एस विजयनगर। धीरे धीरे पानी कम हो रहा है, शायद बैलेंस पानी तो आएगा तब ये आएगा। रेगुलेशन के अंदर भी भारी कटौती की जा रही है नुपगढ़ शाखा के अंदर। 2 फीट खाली गांव 10 एस विजयनगर।